दोस्तों आज हमारे पास एक एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया है और मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि बहुत ही मतलब अभी तक मैं ना जितने दिन से मैं एम्पलीफायर को रिपेयरिंग कर रहा हूं तो उतने दिनों में सबसे ज़्यादा परेशान अगर किसी एम्पलीफायर ने मुझे किया है तो वो ये एम्पलीफायर ने किया है दोस्तों। क्या है वजह, क्या है पूरा माजरा बताऊंगा इस वीडियो में, आप कंप्लीट वीडियो में बने रहो। ये मशीन जो है ना दरअसल पूरी तरह से मतलब पूरा जितना भी वायर आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा का पूरा पिघल गया था, जल के एकदम पूरा खाक हो गया था दोस्तों। ये सबसे पहले इसका कंपनी बताना चाहता हूँ। ये सामने का पैनल मैंने अभी खोल रखा है क्योंकि इसका नॉब वगैरह निकाल के मुझे यहाँ पे थोड़ा बेस्ट ट्रेबल बोर्ड को बाहर निकालना था। ऑडियो बोर्ड को भी मैंने बाहर निकाला है थोड़ा सा, ठीक है, उस पार से मैंने काम किया है। जीटेक्स कंपनी का 120 वाट का एम्पलीफायर है और इसमें ना ये पूरी तरह से अचानक कस्टमर का कहना था कि ये पूरी तरह से एक बार में ही ना मतलब जलते हुए यहाँ से इस जगह से जलते हुए पूरा एकदम वायर जो है पूरा जल के खाक हो गया। सारे वायर को मैंने पलटी किया है दोस्तों, ठीक है। जहाँ जहाँ बचा था देखिए यहाँ से इस तरफ से देखिए यहाँ से थोड़ा सा बचा हुआ था तो यहाँ से काट के मैंने ज्वाइंट देके और फिर इस तरफ से थोड़ा सा बचा हुआ था तो यहाँ पे ज्वाइंट दे दिया। इसी तरीके से सारे वायर में आपको ज्वाइंट देखने को मिलेगा दोस्तों। अब ये हुआ था किस वजह से ये बता देना चाहता हूँ आपको। देखिए कस्टमर जो है ना अपने इंजीनियर बनने के चक्कर में ऐसा हुआ है। ये देखिए यहाँ पे आइए, यहाँ पे बैटरी, ये 12 वोल्ट बैटरी से चलने वाली एम्पलीफायर है, ठीक है। तो इस जगह पे 12 वोल्ट का कनेक्शन होता है, आप देख सकते हो यहाँ पे डीसी लिखा हुआ है। तो अब उसने क्या किया दोस्तों कि 12 वोल्ट का हो सकता है कनेक्शन उस पार से छूट गया हो, यहाँ पे जो कनेक्टर होता है ना तो हो सकता है कि यहाँ से छूट गया हो। तो इसने क्या किया कि एक वायर को लिया और यहाँ से इसमें डायरेक्ट फंसा दिया, इसमें डायरेक्ट फंसा के और इसके नीचे से एकदम पूरा बारीक, मतलब इतना सा जगह होता है कि एक बाल पास होगा उसमें इतना मोटा वायर ये पास किया यहाँ से और यहाँ से ला के इसमें ये 12 वोल्ट ये जो बैटरी पे जाता है ये कैपेसिटर पे जाता है सीधा, जहाँ से 12 वोल्ट का कनेक्शन निकलता है डीसी, तो वहाँ पे ला के और ये वाला वायर में जोड़ दिया। तो यहाँ पे जोड़ना तो ठीक था दोस्तों, लेकिन यहाँ पे जैसे ये अब कैबिनेट से टच होके इस पार से, ये देखिए कैबिनेट से टच होके इस पार से इस पार में आया तो क्या हुआ, ये 12 वोल्ट का कनेक्शन जो है ना बॉडी में टच हो गया। 12 वोल्ट प्लस का कनेक्शन एम्पलीफायर के बॉडी में टच हो गया और जैसे ही टच हुआ मतलब 1 मिनट भी नहीं लगा, मतलब 30 सेकंड के अंदर ये पूरी तरह से वायर जो है इसका जल के खाक हो गया। आपको ड्राइवर बोर्ड दिखाना चाहता हूँ, ड्राइवर बोर्ड भी यहाँ पे जला है। देखिए रजिस्टर पूरी तरह से जल गया है। एक प्रीसेट है, प्रीसेट भी जल के उड़ गया है। एक यहाँ तो दिखाई दे रहा है आपको, देखिए नंबर भी 102 है। यहाँ का नंबर नहीं दिखाई देता हुआ क्योंकि ये जो वाइट वाला हिस्सा होता है जिसको आप वेरी करते हो इस तरीके से, वो निकल गया इसको इससे। तो ऐसा हाल हुआ दोस्तों। तो मेन मकसद यही था हमारा बताने का, आपको इस एम्पलीफायर का वीडियो बनाने का कि कभी भूल से भी ऐसा नहीं हो कि बैटरी वाला कनेक्शन जो है ना ऐसा आप गलती नहीं करो कि यहाँ से बैटरी का कनेक्शन इससे पास करो। अगर करना ही था तो कोई हॉल ऐसा बना लेता किसी तरह से इसके कैबिनेट में ड्रिल मशीन या किसी भी तरह से दोस्तों, और उससे डायरेक्ट यहाँ से पास करके और यहाँ पे जोड़ना था उसको, ठीक है। लेकिन बेहतर ये होता कि यहाँ पे इसका कनेक्टर होता है, ये देखिए इस जगह पे इसका कनेक्टर है, यहाँ पे शोल्डर मार देना चाहिए था, लेकिन वो कस्टमर उसके पास शोल्डर का व्यवस्था नहीं होगा, इस वजह से ये ऐसा काम किया। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जैसे ही बैटरी का कनेक्शन दोगे आप, अगर ऐसा हो गया भूल से भी और अगर बैटरी का कनेक्शन दिए और बॉडी के साथ अगर वो अटैच है 12 वोल्ट प्लस का कनेक्शन, तो आपका एम्पलीफायर जल के खाक हो जाएगा, बहुत मुश्किल होगा। फिर वो मैकेनिक जो है ना वो गछने वाला नहीं है आपका, वो बोलेगा ही नहीं वो कि हमसे बनेगा, वो हटा देगा सीधा। ये तो मैंने थोड़ा देखा कि वो बहुत ही जिद करने लगा कि बनाओ भाई बनाओ, तो मैंने पूरी तरह से वायरिंग को पहले ट्रैक करके एक एक वायरिंग को सही किया, वोल्टेज टेस्ट वेस्ट करके। और उसके बाद अब ड्राइवर बोर्ड का काम थोड़ा सा बचा हुआ है, हालांकि पावर ओके है। अब आपको टेस्ट भी करके मैं दिखा देना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए इसका प्लग है और ये देखिए जैसे ही लगाया यहाँ पे इस पे यूएसबी सॉकेट किसी ने ब्लूटूथ पैनल भी लगाया हुआ है, तो इसका इंडिकेटर भी यहाँ पे है, आप देख सकते हो। अभी सब कुछ मैंने कुछ भी फिटिंग नहीं किया है दोस्तों। यहाँ पे ये आ गया और स्पीकर हमारा लगा हुआ है। तो आपको तो थोड़ा सा मैं आपको पिकअप वगैरह दिखा देता हूँ कि ये हमारा एम्पलीफायर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ये देखिए एक सीरीज वायर लगाया मैंने और इसको टच करने पे वहाँ ये देखिए इसको कर देता हूँ अभी साइड
और इसको टच करने पे स्पीकर पे पिकअप उठना चाहिए। इसका लेवल इंडिकेटर ख़राब हुआ है दोस्तों, इसको भी बनाना है मुझे। बहुत ही ज़्यादा काम है इसमें। देखिए यहाँ से वॉल्यूम को थोड़ा सा बूस्ट किया, यहाँ से बढ़ाया मैंने और इसको टच करता हूँ। ये देखिए, ये देखिए इसको टच करने पे स्पीकर, ये देखिए इसको जैसे ही टच करता हूँ स्पीकर हमारा पिकअप उठ रहा है मतलब। तो इसी तरीके से मैंने बहुत ही मेहनत मशक्क़त से इसको चालू तो कर दिया है दोस्तों, लेकिन फिर भी अभी इसमें थोड़ा बहुत काम बचा हुआ है। वो भी बहुत ही जल्दी मैं निपटा दूंगा दोस्तों। चलिए, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर कर लीजिएगा।